ये एक दफ़ा फिर मैं अगर आप ये तालाब आपको दिखा दूँ तो ये देखिए यहाँ पे जानवर जो हैं वो कसरत के साथ आते हैं। और पूरे के पूरे छंगामंगा जंगल के अंदर अगर कोई ख़ास जगह है जो मुझे पसंद है, जहाँ पे मुझे भी आते हुए खौफ आता है और जहाँ पे लोग बहुत कम आते हैं, वो यही तालाब है। ये देखें, ये सारे के सारे जानवरों के कदम लगे हुए हैं। ये अगर आप गौर से देखेंगे तो ये देखें ताज़े खुरबी लगे हुए हैं। और ये देखिए जैसे जैसे अगर आप साथ साथ चलेंगे तो अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी मैं हाफिज़ नदीम अब्बास और आप देख रहे हैं छंगामंगा का जंगल यूट्यूब चैनल। इस वक्त मैं छंगामंगा जंगल के अंदर मौजूद हूँ और छंगामंगा जंगल के अंदर ऐसी जगह पे मौजूद हूँ जहाँ पे जानवरों के लिए स्पेशल एक तालाब बनाया गया है। जब आप जंगल के अंदर आते हैं तो जब जंगल के अंदर पानी की थोड़ी सी कमी हो जाए, यानी कि बार बार पानी को ना छोड़ा जाए, तो फिर एक तालाब बनाया गया है जहाँ पर कीमती नायाब जानवर जो हैं वो और दूसरे जानवर जो हैं वहाँ पर आके पानी को पी सकते हैं। यानी कि छंगामंगा जंगल के अंदर एक ऐसा तालाब भी बनाया गया है जहाँ पे उस इलाके के जानवर जो है वहाँ जमा होते हैं और वहाँ पे पानी पी के जाते हैं, नहाते हैं। ऐसी जगह पे आज हम मौजूद हैं। तो आज की वीडियो के अंदर मैं अपना चेहरा ज़्यादा नहीं दिखाऊंगा। एक भाई ने बार बार ये कमेंट किए हुए हैं कि कार साहब अपना चेहरा आप ज़्यादा दिखाते हैं लेकिन जंगल कम दिखाते हैं। तो साथ में वो कमेंट भी आपको चला के दिखा दूँगा। साथ साथ हम आपको ये दिखाते हैं कि छंगामंगा जंगल के अंदर वो कौन सी जगह है जहाँ पे जानवरों के लिए एक स्पेशल तालाब बनाया गया है, जहाँ पे स्पेशल पानी छोड़ा जाता है। ख़ास जानवरों के लिए पानी छोड़ा जाता है कि जानवर वहाँ पे आके पानी पी सकते हैं और दूसरे नंबर पे वहाँ पे आके नहा भी सकते हैं। साथ साथ हम आपको ये भी दिखाएंगे कि वहाँ पे उनके लगे हुए कदमों के निशान इस बात की दलील हैं, इस बात को साबित करते हैं कि यहाँ पे जानवरों की बहुत ज़्यादा कसरत है। तो आइए हम देखते हैं वो कौन सा तालाब है जो ख़ास करके जंगल के अंदर, जंगल के बीचों बीच जानवरों के लिए ख़ास तौर पे बनाया गया है और जानवरों के लिए जिसके अंदर पानी छोड़ा जाता है। यहाँ पे नायाब किस्म के जानवर आते हैं और दूसरे ख़तरनाक किस्म के जानवर जैसे सूअर और गिदड़ वगैरह भी आते हैं और यहाँ पे आके पानी पीते हैं और नहाते हैं। आइए देखते हैं उस तालाब को जो ख़ास करके जंगल के बीचों बीच जानवरों के लिए बनाया गया है। जी आज की वीडियो कुछ ज़्यादा बड़ी वीडियो नहीं है, छोटी सी वीडियो जिसके अंदर हम ये वाला तालाब आपको दिखाएंगे। ये देखें, एक दफ़ा मैं अगर आपको अच्छे तरीके से दिखा दूं तो ये देखें, ये वो एक तालाब है जो जंगल, ये जंगल है छंगामंगा का जंगल। अगर मैं आपको दिखा दूं अच्छे तरीके से तो ये देखें, ये पूरे का पूरा जंगल है और जंगल के बीचों बीच आप जंगल के अंदर जब आते हैं तो एक ख़ास ऐसी जगह जहाँ पे जानवरों की कसरत होती है। और ये तालाब बनाने का जो मकसद है वो सिर्फ़ और सिर्फ यही है कि ये जो छंगामंगा का जंगल है इसके अंदर पानी को इस तालाब के अंदर छोड़ दिया जाता है, इसे भर दिया जाता है और भरने के बाद फिर जानवर जो हैं वो यहाँ पे आते हैं और आके यहाँ से पानी पीते भी हैं और दूसरे नंबर पे यहाँ पे आके जानवर नहाते भी हैं। ये देखें, ये एक बड़ी तरतीब के साथ, एक बड़े अच्छे तरीके के साथ इस जगह पे ये बनाया गया। ये देखें, इस पैप के ज़रिए से पानी जो है, इस इधर आगे एक नाला बना हुआ है, उस नाले से पानी जो है वो इस पैप के ज़रिए से इस तालाब के अंदर खुद ब खुद छोड़ दिया जाता है। ये देखें, ताकि पानी कई हफ़्तों तक, कई महीनों तक इस तालाब के अंदर फिर जमा रहता है और फिर जो जानवर हैं वो यहाँ पे आते हैं और अपनी ज़रूरत के मुताबिक जितना उन्हें पानी की ज़रूरत होती है वो पानी यहाँ से पीते हैं और यहाँ पे आके नहाते भी हैं। ये अगर गौर से अगर आपको दिखाऊं तो ये देखें, ये सारे के सारे जानवरों के कदम लगे हुए हैं। ये अगर आप गौर से देखेंगे तो ये देखें ताज़े खुरबी लगे हुए हैं और ये देखिए जैसे जैसे अगर आप साथ साथ चलेंगे तो ये पूरे के पूरे जितने भी जानवर यहाँ पे आते हैं वो सारे के सारे यहाँ से पानी पीते हैं। और ये सारी की सारी जो जगह आपको खुरेदी हुई नज़र आ रही है, ये पाँव के निशान लगे हुए हैं। ये जंगल के अंदर जितने भी जानवर हैं ये उनके निशान लगे हुए हैं। ये देखें, ये देखें, और ये पूरे का पूरा तालाब बनाने का जो मेन मकसद है वो सिर्फ़ और सिर्फ यही है कि जंगल के अंदर जानवर जितने भी यहाँ पे मौजूद हैं इस इलाके के अंदर, तो उनकी प्यास को ख़त्म किया जा सके। क्योंकि मखसूस टाइम के अंदर पानी छोड़ा जाता है जंगल के अंदर, हर वक्त जो है पानी जंगल के अंदर नहीं रहता। जैसे नहरों से पानी जो है जंगल के अंदर छोड़ा जाता है तो फिर ये जो तालाब होते हैं इनको भर दिया जाता है। और ये पूरे छंगामंगा जंगल के अंदर चंद जगहों पे ऐसे तालाब बनाए गए हैं, हर जगह पे ऐसे तालाब नहीं बनाए गए। मखसूस जगह हैं, ऐसी जगह जहाँ पे जानवरों की कसरत होती है, जानवर जहाँ पे ज़्यादा आते हैं, नायाब किस्म के जानवर और दूसरे जो जानवर होते हैं जहाँ पे ज़्यादा हों, उस जगह को फिर उस जगह का इंतखाब करके तो उस जगह पे इस तरह का तालाब बना दिया जाता है।
और यही वो तालाब है जिसके ज़रिए से फिर जानवर जो हैं वो आके यहाँ पे अपनी गर्मी को दूर करते हैं। गर्मी के मौसम के अंदर इसी तालाब के अंदर जानवर जो हैं वो आके खेलते हैं, यहाँ पे आके पानी पीते भी हैं और नहाते भी हैं। और ये उनके लिए बड़ा ही फ़ायदेमंद, बड़ा ही मुफीद तालाब है। वैसे देखने के अंदर लगता है कि जैसे थोड़ा सा पानी छोड़ा हुआ है, एक छोटा सा तालाब बनाया गया है। तो इसको बनाने का क्या मकसद है? तो इसको बनाने के अंदर जानवरों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदे मौजूद हैं। ये एक दफ़ा फिर मैं अगर आप ये तालाब आपको दिखा दूँ तो ये देखिए, यहाँ पे जानवर जो हैं वो कसरत के साथ आते हैं। अगर आप शाम से थोड़ा सा पहले अगर आते हैं तो यहाँ पे जानवरों की कसरत आपको मिल जाती है। और ये ऐसी जगह है जहाँ पे फिर आम लोगों को आने से रोक दिया जाता है कि आप इस जगह पे ना आएँ, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे जानवर जो हैं वो दूर दूर से सफ़र करके इस तालाब का रुख करते हैं। ये देखें, फिर एक दफ़ा मैं बता दूँ, ये जो छोटा सा पैप आपको नज़र आ रहा है, इस पैप के ज़रिए से छांगा मांगा जंगल के अंदर इस तालाब के अंदर पानी को जमा किया जाता है। और पानी को जमा करने का जो मकसद है वो सिर्फ़ और सिर्फ यही है कि इस इलाके के अंदर जितने भी जानवर रहते हैं, हिरन हो गए, नील गाय हो गए, सूअर, गीदड़, जितने भी जानवर यहाँ पर मौजूद हैं वो सारे के सारे दूर दूर से सफ़र करते हैं और इस तालाब के अंदर आके वो पानी पीते हैं और यहाँ पे आके वो नहाते भी हैं और इंजॉय भी करते हैं। और ये तालाब ऐसा है कि इसके अंदर जब पानी जो है ना ये गर्म नहीं होता, ये कच्चा तालाब बनाया गया है, कच्ची मिट्टी है। और अगर ईंटें नीचे लगाई जाएं और इसके नीचे कोई फ़र्श टैप बनाया जाए तो फिर वो पानी जो होता है वो गर्म हो जाता है। लेकिन इसे कच्चा नीचे से रखा गया है, इसे इस तरह से बनाया गया है ताकि इसके अंदर पानी काफ़ी महीनों तक भी अगर खड़ा रहे, मुकम्मल इसे भर दिया जाता है। ये देखिए, आप पानी इसका काफ़ी ज़्यादा खुश्क हो चुका है तो इसे फुल कर दिया जाता है, फुल भर दिया जाता है और कई महीनों तक ये पानी जो है बिल्कुल ठंडा रहता है, ठीक रहता है, ये गर्म पानी नहीं होता। और जानवर जो है वो यहाँ पे आके अच्छे तरीके से पानी पीते हैं और यहाँ से सराब होते हैं। आज की वीडियो के अंदर मुझे ये कहा गया था कि आप ऐसी जगह दिखाएं जहाँ पे जानवरों की कसरत हो और जो आपको बहुत ज़्यादा पसंद हो जगह, और जहाँ पे लोग बहुत कम जाते हों, तो वो ये वाली जगह है। यहाँ पर मैं काफ़ी दफ़ा आ चुका हूँ और ये जगह जो है यहाँ पर लोग जो हैं वो नहीं आते, बहुत कम लोग आते हैं। अगर यहाँ पे कोई आ जाए तो उसे मना कर दिया जाता है कि ये जगह ऐसी है कि जहाँ पे अक्सर जानवरों की आमदरफ्त रहती है, जानवर आते जाते रहते हैं। तो ये तालाब जो है ये ख़ास करके उन जानवरों के लिए बनाया गया है जो जंगल के अंदर रहने वाले हैं, जो दरिंदे हैं, जो जंगल के अंदर जिनका मस्कन है, उनकी पानी की ज़रूरत को पूरा करने के लिए ये वाला तालाब बनाया गया है। तो ये वो जगह है जहाँ पे अगर आप जंगल की सैर करने के लिए आते हैं और इस तरह का बना हुआ अगर आपको तालाब मिल जाए और आप शाम के करीब अगर आते हैं, शाम के बिल्कुल करीब अगर आते हैं तो खुदारा इस तालाब के पास आपने खड़े नहीं होना। ये ऐसा तालाब है जिसके आस-पास बिल्कुल करीब आपको कोई भी जानवर जो है वो नज़र आ सकता है, क्योंकि जानवर जब भी इस तालाब की तरफ आता है, इस तालाब का रुख करता है तो उसे उस वक्त प्यास लगी होती है। वो प्यास की वजह से, गर्मी की वजह से इस तालाब की तरफ रुख करता है। जंगल का जानवर हो और भूखा हो या प्यासा हो तो ऐसी हालत के अंदर जानवर का सामना करना जो है ना वो बहुत मुश्किल हो जाता है। आप अपने आप को जितना भी बचाने की कोशिश करेंगे तो आप उस जानवर से नहीं बच सकते, ठीक है, क्योंकि वो भूखा है, उसे सिर्फ़ और सिर्फ अपनी भूख की और प्यास की पड़ी है, वो पानी की तलाश में यहाँ तक पहुँचा है। अगर आप शाम से थोड़ी देर पहले जब मौसम ठंडा सा होता है और जानवर जो है वो अपनी जगहों से निकलना शुरू हो जाते हैं, अगर ऐसे मौके पे अगर आप ऐसे तालाब के पास आते हैं, ये जो छंगा मंगा जंगल के अंदर बने हुए तालाब हैं, ये देखें एक दफ़ा फिर से अगर मैं आपको दिखा दूँ अच्छे तरीके से, तो ये देखिए यहाँ पे अगर आप गौर करेंगे तो आपको जानवरों के लगे हुए कदम, ये देखिए ये सारे के सारे जानवरों के कदम लगे हुए हैं। ये देखिए, मेरे पास इतना अच्छा कैमरा नहीं है, मेरे पास मोबाइल है जिससे वीडियो बना रहा हूँ, लेकिन इतनी वाज़े तौर पे आपको कदम हो सकता नज़र ना आ रहे हों। अगर आप यहाँ पे खड़े, मेरी जगह पे खड़े होकर आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा जानवरों के कदम लगे हुए हैं। और अगर आप शाम से थोड़ा सा पहले आते हैं तो फिर खुदारा बार बार आपको ये कह रहा हूँ कि इस जगह पर ना खड़े हों। ये जगह ऐसी है जो मखसूस की गई है जानवरों के लिए, जो जानवरों के लिए ख़ास बनाई गई है। जानवर जो है वह यहाँ पे पानी आके पीते हैं और यहाँ पे आके नहाते हैं। ये छांगा मांगा जंगल के अंदर तालाब बनाए गए हैं जो ख़ुद हुकूमत ने बनाए हैं, जो कि गार्ड्स वगैरह हैं जो जंगल की देखभाल करने वाले हैं, उन्होंने इस चीज़ का अंदाज़ा लगाते हुए ये तालाब बनाए हैं कि इस जगह पे जानवर ज़्यादा हैं, यहाँ पे जानवरों को पानी की ज़रूरत ज़्यादा है। तो इसी चीज़ को सामने रखते हुए फिर जो गार्ड्स
जो हैं, जो इस जंगल के साथ ताल्लुक़ रखने वाले हैं, जंगल की देखभाल करने वाले हैं, वो फिर इन जगहों के अंदर इस तरह के तालाब बना देते हैं। आज की वीडियो बनाने का सिर्फ़ और सिर्फ मकसद यही था कि मुझसे एक तो ये सवाल किया गया कि आप बता दें कि कौन सी ऐसी जगह है जहाँ पे आप जाना पसंद करते हैं, और पूरे के पूरे छंगामंगा जंगल के अंदर अगर कोई ख़ास जगह है जो मुझे पसंद है, जहाँ पे मुझे भी आते हुए खौफ आता है और जहाँ पे लोग बहुत कम आते हैं, वो यही तालाब है जो पूरे छंगामंगा जंगल के अंदर इस तरह के तालाब बनाए गए हैं। और यहाँ पे आते हुए मेरे दिल के अंदर भी धड़कन जो तेज़ हो जाती है और मेरा दिल भी यहाँ पे आते हुए थोड़ा सा घबराता है। तो ये ऐसी जगह है जहाँ पे बहुत कम लोग आते हैं और इस तालाब का बहुत कम लोगों को पता है। छंगामंगा जंगल के अंदर जो रहने वाले हैं, जो आसपास के गांव, जो आसपास के शहर के अंदर रहने वाले हैं, वो भी इस तालाबों के बारे में बहुत कम जानते हैं, क्योंकि ये जंगल के बीचों बीच बनाए जाते हैं और ऐसी जगह पे बनाए जाते हैं जहाँ पे जानवरों की कसरत होती है। तो इसलिए हर बंदा जो होता है वो यहाँ तक नहीं पहुँच पाता और यहाँ तक लोग जो हैं वो नहीं आते। मैं हाफिज़ नदीम अब्बास आपको दिखाता हूँ कि छंगामंगा का जंगल कैसा है, छंगामंगा जंगल के अंदर मनाज़र कैसे हैं, कौन कौन सी जगह हैं जहाँ पे आपको जाना चाहिए और कौन कौन सी जगह हैं जहाँ पे आपको नहीं जाना चाहिए। आज की वीडियो के अंदर मैंने आपको ये तालाब दिखलाया है, ये वाला तालाब जो जानवरों के लिए ख़ास बनाया गया है कि जानवर यहाँ पे आके एक तो यहाँ पे पानी पीते हैं और दूसरे नंबर पे यहाँ पे आके नहाते हैं। तो ऐसे तालाब अगर आप जंगल के अंदर कभी आ जाते हैं तो ऐसे बने हुए तालाब जो हैं उसके करीब ना जाएं, ये आपकी जान के लिए ख़तरा बन सकते हैं, क्योंकि इनके आसपास बहुत ज़्यादा जानवर मौजूद होते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है और आप छंगामंगा जंगल के मुतल्लिक़ जानना चाहते हैं कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा इंसानी हाथों से लगाया हुआ जंगल जिसे छंगामंगा का जंगल कहा जाता है, अंदर से कैसा है, कितना प्यारा है, कितना खूबसूरत है, इसके कौन से रास्ते ठीक हैं, कौन से रास्ते ख़तरनाक हैं, कौन से रास्तों पे जाना चाहिए और कौन से रास्तों पे नहीं जाना चाहिए, अगर आप ये सारी मालूमात जानना चाहते हैं और पाकिस्तान के सबसे बड़े जंगल छंगामंगा जंगल को अंदर से देखना चाहते हैं तो फिर जल्दी से हमारी वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें।